संग पवन के तक्कड़ू, नन्ना तक्कड़ू शौना तक्कड़ू प्यारा तक्कड़ू, नन्ना तक्कड़ू शौना तक्कड़ू प्यारा तक्कड़ू, क्वैक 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 तक्कड़ू, पंख फड़फड़ा कर ताल सजाता तक्कड़ू, गीत गुनगुनाता संग पवन के तक्कड़ू, नन्ना तक्कड़ू शौना तक्कड़ू प्यारा तक्कड़ू, नन्ना तक्कड़ू शौना तक्कड़ू प्यारा तक्कड़ू, तक्कड़ू तक्कड़ू। किनारा पार आया तक्कड़ू, सागर ढूंढ चला तक्कड़ू, किनारा पार आया तक्कड़ू, सागर ढूंढ चला तक्कड़ू, एक नन्हा मुसाफिर तक्कड़ू, बड़ा लाट साहिब है नन्ना तक्कड़ू, नन्ना तक्कड़ू सुंदर तक्कड़ू प्यारा तक्कड़ू, नन्ना तक्कड़ू सुंदर तक्कड़ू प्यारा तक्कड़ू, तक्कड़ू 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 तक्कड़ू। तक्कड़ू चुटकी रानी, हाँ माँ। क्या बात है चुटकी रानी, इतनी देर होकर भी तुम्हें नींद नहीं आ रही? पता नहीं माँ, मुझे नींद नहीं आ रही है। चुटकी रानी आंख बंद कर कर सो जाओ, मैं एक कहानी सुनाती हूँ, तब अपने आप सो जाओगी। मुझे नहीं सोना है माँ, मुझे बस आसमां की ओर देखते रहना अच्छा लगता है। देखो तो वो तारे कितना सुंदर है। वो सब तो ठीक है, लेकिन अच्छे से सोओगी तभी तो बड़ी हो पाओगी। हाँ? हे माँ, वो देखो एक बतख तारा। हाँ, यही सब तो है आकाश की माया जाल चुटकी रानी। रात में सितारे हमारे मनोरंजन के लिए ये सब करते हैं। हाँ, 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 बहुत सुंदर है। माँ, मुझे एक बतख की कहानी सुनाओ ना। तो फिर मैं तुम्हें एक नटखट बतख की कहानी सुनाती हूँ। दूर एक गांव में एक बहुत सुंदर बतख माँ थी। मटक मटक कर चलती गाती एक परी सी माँ बतख, एक परी सी माँ बतख, एक परी सी माँ बतख, चमक चमकती धमक धमकती 5 अंडे वो डाली। क्वैक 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 गाती गाती प्यारी सी एक माँ बतख, प्यारी सी एक माँ बतख, प्यारी सी एक माँ बतख, चमक चमकती धमक धमकती 5 अंडे वो डाली। बतख माँ अपने अंडों को गले लगाकर उनके सेने का इंतजार करती रही। अपने शरीर का ताप देकर भी जब उसके अंडे नहीं खिले, तब वो प्यार से गाने लगी। धूप है निकला फूल है खिले, बच्चों तुम कब आओगे सुंदर ये दुनिया देखने को। छोटे छोटे से पंख फैलाकर जल्दी से बाहर आओ। माँ की बातें सुनकर जैसे 4 नन्हे बतख अंडों से कूद निकले। हंसी बतख माँ की हम सुन तुझे हैं, हम सुन तुझे हैं। गाए गाए साथ गाए मौज मनाए, गाके मौज मनाए। माँ के साथ खुशी खुशी वो हंसते खेलते तालाब की ओर निकले। टूटे हुए अंडों के बीच एक बिन टूटा छोटा सा अंडा किसी ने नहीं देखा। बतख माँ और बच्चे कुछ दूर जाने के बाद वो छोटा अंडा टूट खिला।
अरे माँ, अंडे से निकलकर नन्हा बतख चारों ओर देखकर आश्चर्य से खिल उठा। क्वैक क्वैक क्वैक। अचानक उसे अपनी माँ की याद आ गई। माँ को न देखकर उदास नन्हे बतख ने एक आवाज सुनी। आवाज की ओर जब दौड़ कर गया तब नन्हे बतख ने पत्तों के बीच एक जीवी को देखा। ओ माँ, क्या हुआ नन्हे बतख? तुम किसे ढूंढ रहे हो? मेरी माँ। तुम्हारी माँ? मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ। मुझे देखकर पता नहीं चला? मैं एक प्यूपा हूँ। प्यूपा क्या होता है? नन्हे बतख का सवाल सुनकर प्यूपा भाई ने हंसते हुए बड़े प्यार से उसके सवाल का जवाब दिया। रंग बिखराते हम हैं रंगीन पंखों वाले तितलियाँ, खूबसूरत तितलियाँ। रेंगता छोटा जी थे पहले, पत्तों पर हम रहते थे, पत्तों पर हम रहते थे। चमकते रेशमी धागे बुनकर नन्हा घरौंदा बनाए, चमकते रेशमी धागे बुनकर नन्हा घरौंदा बनाए। होता छोटा प्यूपा मगर शान से भई हम जीते, हर पल झूलते झूलते थे हम, नींद भी झूल कर लेते थे हम। ला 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 ला। पंखुड़ियों सा दिन जो गया और सुबह जब फूल खिला, प्यूपा बदल कर बनी तितली और रंग बिखराने उड़ चला। प्यूपा बदल कर बनी तितली और रंग बिखराने उड़ चला। गगन में उड़ता झूमता गया, गगन में उड़ता झूमता गया। नन्हे बतख, मैं जा रहा हूँ। मुझे अब उड़कर इस गांव में खुशियों का रंग फैलाना है। तितली, तो मेरी माँ? तुम्हारी माँ इस जंगल में खाना खोज रही होगी, तुम ढूंढो। सुंदर तितली अलविदा कहकर उड़ चला तो नन्हा बतख अपने माँ को ढूंढने चल पड़ा। तभी उसके सामने दूध सी सफेद और मुलायम बाल वाली एक काकातुंडी उड़ते हुए आई। हवा में उड़ती हुई काकातुंडी के पीछे वो भी भागने लगा। रुको रुको। काकातुंडी के पीछे हंसता खेलता हुआ नन्हा चूहे के बनाए गड्ढे में गिर गया। गड्ढे में गिरे नन्हे बतख ने चारों ओर देखा तो एक नीला चूहे को जल्दबाजी में बिल बनाते हुए देखा। क्वैक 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 क्वैक। क्या हुआ? मैं अपनी माँ को ढूंढ रहा हूँ और इसमें गिर गया। आसमान में देखकर चलोगे तो ऐसा ही होगा, इस चूहे के बनाए खड्डे में गिर जाएगा। चूहा जी, क्वैक क्वैक, मेरी माँ को देखा? ओहो, ये बड़ा परेशान कर रहा है। मैंने तुम्हारे माँ को नहीं देखा है। मुझे यहाँ बहुत काम है, तुम जाओ। ऐसे मत बोलो, मुझे मेरी माँ से मिलने का रास्ता बता दो। अरे मेरे पास समय नहीं है, बहुत काम पड़ा है। चूहा बहुत जल्दी में था और नन्ही बतख की बात न सुनकर अपने काम से भागने लगा। लेकिन नन्हा बतख कहाँ छोड़ने वाला था उसे, वो भी चूहे के पीछे दौड़ पड़ा। अरे बाप रे! ओह ओह ओह! हाँ? चू चू चूहा जी, सुंदर चूहा जी। चू चू चूहा जी, बड़ा सुंदर चूहा जी। यहाँ वहाँ घूमे समय नहीं चूहा जी, यहाँ वहाँ घूमे समय नहीं चूहा जी। खरोंचना उलटना शक्करकंद जमाना, खरोंचना उलटना शक्करकंद जमाना। नहीं नहीं समय नहीं भागता चूहा जी, भाग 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 रहता चूहा जी। भाग भाग कर नन्हा कई रास्तों वाले भूल भुलैया में अकेला हो गया। चूहा
कैसे बाहर निकलूं सोचकर निराश हो गया बेचारा। चूहा जी कहाँ गया माँ? चूहा नन्हे बतख की मदद ना करके भाग निकला। बेचारा। चुटकी रानी, हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए। ठीक है माँ। ये हम सब की जिम्मेदारी है। तो नन्हा बतख बाहर कैसे निकलेगा? बस तभी उस रास्ते चींटियों की एक टोली आ दम पहुंची। लगा के आहिस्ता, दम लगा के आहिस्ता, जोर लगा के आहिस्ता, जोर लगा के आहिस्ता। मेरे प्यारे चींटी तेरे आगे कौन है? दाना लेके बढ़ रहा हाथी जैसा कोई। मेरे प्यारे चींटी तेरे पीछे कौन है? दाना लेके जा रहा हाथी जैसा ये भी। दम लगा के आहिस्ता, दम लगा के आहिस्ता, जोर लगा के आहिस्ता, जोर लगा के आहिस्ता। हाथी हो या ना हो तुम चींटियां कमाल हो, खूब मेहनत करते हो तुम चींटियां कमाल हो, खूब मेहनत करते हो तुम चींटियां कमाल हो। दम लगा के आहिस्ता, दम लगा के आहिस्ता, जोर लगा के आहिस्ता, जोर लगा के आहिस्ता। नन्हा बतख चींटियों की टोली के संग चलते चलते भुलैया से बाहर निकलते ही देखा कि हाय चूहा जी। हाँ? फिर से ये मुसीबत। ओह, हाय चूहा जी क्या तुम मेरी मदद करोगे? क्या मुसीबत है? प्लीज। चलो दिखाता हूँ। हाय मैं मेरी माँ से मिल पाऊंगा। चुपचाप चलो, ठीक है? मिल पाऊंगा। चूहा जी के साथ माँ से मिलने। नन्हे बतख से कैसे अपना पीछा छुड़ाया जाए, ये सोचते हुए चूहे ने कुछ ही दूरी पर दाना चुगती हुई एक मुर्गी और उसके चूजों को देखा। हाँ? आइडिया। नन्हे बतख, वो देखो तुम्हारी माँ। मुर्गी और चूजों को अपनी माँ और भाई समझकर नन्हा बतख उनके पास भाग पहुँचा। आखिर ये बला तो टली। लेकिन इस दौरान चूहे ने अपने लिए जो टैपियोका जमा कर रखा था वो सब दूसरे नटखट चूहों ने चुरा लिया। बच गया। अब जाकर आराम से बैठकर थोड़ा टैपियोका खाता हूँ। हाँ? यारो भागो। है? धोखा हो गया। ये चोर सारे मेरा काम बिगाड़ दिया। अरे मेरा खाना सारा ले गए। चूहा जी को यही सजा मिलना चाहिए। नन्हे बतख को धोखा देने वाले चूहे के साथ क्या हुआ देखा ना? किसी को धोखा मत देना। हाँ माँ, मुर्गी के पास जाने के बाद क्या हुआ? कुकू कुकुड़ुकू, कुकू कुकुड़ुकू, चबाते दाना चूजे प्यारा गाना गाए। कुकू कुकुड़ुकू, मधुर मधुर गाने पंगला कर गाए। कुकू कुकुड़ुकू, कुकू कुकुड़ गाने, कुकू कुकुड़ुकू, कुकू कुकू क्वैक क्वैक, कुकू कुकू क्वैक। नन्हे बतख की क्वैक क्वैक बोली सुनकर चूजे उसका मजाक उड़ाने लगे। अरे इसकी आवाज तो सुनो। तू कौन है? तुम्हारा छोटा भाई हूँ। भाई, ऐसी आवाज और तुम हमारे भाई कैसे हो सकते हो? आवाज ही नहीं, पैर और चोंच देखो। कुछ भी हमारे जैसा नहीं। चूजों की बातें सुनकर नन्हा बहुत निराश हो गया। क्या चल रहा है यहाँ? ओ माँ, तुम्हें देख के बिना मैं बहुत घबरा गया था। मेरे बच्चों, मैंने कहा है ना, किसी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। अब सब मिलकर नन्हे बतख से माफी मांगो। नन्हे, मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ, हम मुर्गियाँ हैं, चलते चुकते खाने वाली मुर्गियाँ। मुर्गियाँ? हाँ। कुकुड़कू गाते गाते खाना अपना खोजते हैं, फूलों जैसे टोपी वाले कुकुड़कू। हम फूलों जैसे टोपी वाले कुकुड़कू। क्वैक क्वैक गाना गाते तुम, जल और भूख पर बसते हो, खाना वही खोजते हो तुम, खाना वही खोजते हो तुम। नन्हे बतख, अब तुम सब समझ गए ना? तुम बतख लोग तट और तालाब दोनों में रह सकते हो। तुम्हारी माँ तट पर नहीं मिली तो
उसे तालाब में ढूंढो। तालाब में? वो कहाँ है? देखो, उस तरफ जाने पर एक तालाब मिलेगा। तुम्हारी माँ शायद वहाँ मिलेगी। शुक्रिया मुर्गी माँ। तो फिर मैं तालाब किनारे जाऊँ? ठीक है नन्हे। बाय। मुर्गी माँ की बात सुनकर नन्हा अपनी माँ को ढूंढने झील की ओर चल पड़ा। लेकिन चलते चलते वो एक घर के आंगन में पहुंच गया। वहाँ आओ, रो। कौन है रे तू? बिना इजाजत अंदर कैसे आए हैं? मैं मेरी माँ को ढूंढने निकला हूँ, गलती से यहाँ आ गया। मैं इस घर का रखवाला हूँ। बिना इजाजत अंदर आने का परिणाम जानते हो? ये आपकी जगह है, मुझे मालूम नहीं था। आप कौन हो? हैं? मुझे नहीं जानते हो? अतिवीर और शक्तिशाली महाचौकीदार टिंकू कुत्ते को नहीं जानते हो? हैं? नहीं। ये शूरवीर कुत्ता इस घर का है रखवाला, इससे थर थर कांपे सब आने जाने वाले। भौ भौ भौंकते जब करता पहरेदारी, चोर हो या गुंडा दौड़ जाता डर के मारे। टेढ़ी पूछ इसकी कभी ना होगा सीधा, लेकिन प्यार आए तो पूछ है हिलाता। टेढ़ी पूछ इसकी कभी ना होगा सीधा, लेकिन प्यार आए तो पूछ है हिलाता। सभी का प्यारा जानवर तो है यारो कुत्ता। मुझ जैसे होशियार से बचकर आसानी से अंदर आने का कैसा सोचा तुमने? ओ माँ, फंस गया क्या? गड़बड़ तो नहीं हुई? नन्हा बतख घबराओ मत, मैं तो यूं ही डरा रहा था। मुझे माँ से मिलना है। ओ माँ। नन्हे बतख का रोना कैसे रोका जाए, ये सोचते हुए टिंकू को यहाँ देखो। एक तरकीब सूझी। खुद की पूंछ को काटने की कोशिश में गोल गोल घूमते टिंकू को देख नन्हा बतख हंस के लोटपोट हो गया। चलो रोना तो बंद हुआ। तुम्हें तुम्हारी माँ को ढूंढना है ना, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। हम कुत्ते तो सूंघ के पता कर लेते हैं। तुम्हारी माँ को मैं ढूंढ के दूंगा। मिल गया मिल गया। यहाँ से एक बतख की गंध आ रही है। चलो चलो। अरे टिंकू, ओह छे, मालिक बुला रहा है, मुझे जाना पड़ेगा। मेरे अन्नदाता पर ये मेरा कर्तव्य है, वो जब भी बुलाएं मुझे जाना चाहिए, इसलिए मैं जा रहा हूँ। तुम इस रास्ते सीधे चले जाओ, अपने माँ के पास पहुँच जाओ। शुक्रिया डिंगू भैया। ठीक है। उड़ो। नन्हा बतख टिंकू कुत्ते के बताए रास्ते पर पूरे जोश में चलने लगा। अनजाने खेतों पार कर, अनजाने राहों पर से खुशी से गुनगुनाता देखो नन्हा जा रहा। अनजाने खेतों पार कर, अनजाने राहों पर से खुशी से गुनगुनाता देखो नन्हा जा रहा माँ को ढूंढने। लेकिन झूमते गाते हुए नन्हा बतख रास्ता खोकर घने जंगल में पहुंच गया। पेड़ पर बैठे फल खाता हुआ सुंदर पूंछ वाला गिलहरी जंगल में अकेले चल रहा नन्हे बतख को देख जिज्ञासा से पूछा, ओ नन्हे बतख, प्यारा नन्हे बतख, भाग भाग तो कहाँ चला, दौड़ दौड़ कर कहाँ चला, नन्हे बतख, न्यारा नन्हे बतख।
चला हूँ मैं, यहाँ वहाँ घूम रहा हूँ। माँ से मिलने चला हूँ मैं, यहाँ वहाँ घूम रहा हूँ। झील की खोज में जा रहा हूँ। झील की ओर? लेकिन नन्हे, ये झील का रास्ता नहीं है, ये तो लोनावला जाता है। मेरा रास्ता भटक गया है क्या? अब माँ के पास कैसे पहुँचूंगा? अरे उदास मत हो, उस रास्ते चले जाओ। थोड़ी दूरी ज्यादा है, लेकिन सीधे झील किनारे पहुँच जाओगे। धन्यवाद गिलेरी भैया। गिलेरी के बताए रास्ते बहुत देर तक चलकर उसका छोटा पाँव और शरीर थक गया था कि अचानक उसने अपने सामने एक अनोखी डोरी झूलते हुए देखा। है? ये क्या है? डोरी को पकड़कर उसने जोर से खींचा। कौन था वो? मुझे मेरी माँ तक पहुँचाओगे? चल जा रे बच्चे, तंग मत कर, मुझे सोने दे। नींद में मग्न बिल्लो किसी तरह नन्हे बतख से अपना पीछा छुड़ाकर थोड़ी देर और सोने की कोशिश में थी, लेकिन नन्हा थोड़ी ना उसे छोड़ने वाला था। मुझे मेरी माँ के पास ले जाओ ना। पीछा छोड़। बतख के सताने से तंग आकर बिल्लो नन्हे की ओर दौड़कर पहुंची और उसे डराने के लिए उस पर गरज पड़ी, लेकिन नन्हा है कि डरना तो छोड़ो, खुशी से हंसकर झूम उठा। मेरे पास समय नहीं है तेरे लिए, मुझे सोना है, गुस्सा मत दिला मुझे, चल जा यहाँ से। हाँ, मुझे मेरी माँ से मिलना है। रो मत, रो मत। मुझे मेरी माँ से अभी मिलना है। नन्हे बतख के रोने से बिल्लो का भी मन पिघल गया। ये नन्हे बतख भी ना परेशान कर दिया। मुझे तालाब किनारे ले चलो, मुझे मेरी माँ से मिलना है। हाँ ठीक है, अब रोना बंद करो, मैं तुम्हें वहाँ ले चलती हूँ। प्यारा सा एक नन्हा, दुलारा सा एक नन्हा, मस्ती में गाती बिल्ली के संग माँ से मिलने चला। मस्ती में गाती बिल्ली के संग माँ से मिलने चला। प्यारा माँ से मिलने चला, अपनी माँ से मिलने चला। आखिर बिल्लो और नन्हा बतख झील किनारे पहुंच गए। लो, वो रहा तालाब। हाय हाय, अब जल्दी से अपनी माँ को ढूंढ लो। झील किनारे पहुंचकर अपनी माँ को ढूंढता हुआ नन्हा पानी में किसी को देखकर आश्चर्यचकित रह गया। हाय। नन्हा बतख डर गया। डरो मत, वो तुम्हारा ही प्रतिबिंब है। प्रतिबिंब? हाँ, तुम्हें अपना ही चेहरा पानी में दिखाई दे रहा है, देखो। हाय। कैसा लगा नन्हा बतख? पानी में भी और जमीन पर भी चल रही हो, क्या तुम मेरी माँ हो? नहीं, मैं तो मेंढक हूँ। तुम्हारी माँ तुम जैसी होगी ना। देखो, चोंच, पंख, चपटे पाँव, सुंदर आंखें, लेकिन बस दिखने में तुमसे बड़ी होगी। ये सब कौन है? ये भी इस झील के निवासी हैं। मैं मिस्टर मेंढक बाबू, ये माचूस, मैं कछुआ भाई। नन्हे बतख को बहुत सारे नए दोस्त मिल गए। उछलते कूदते बहते झील में टोली भर भर आए, टोली भर भर आए। झील में लहराते पंख अपने रंग बिरंगी मछली, छोटे बड़े मछली। कमल के पत्ते पर बैठ कर ताल में गाऊं मैं।
सादा मेंढक भाई, सादा मेंढक भाई। साथ लिए फिर था कर अपना सुंदर कछुआ भाई, सुंदर कछुआ भाई। तैरता कैसा संग सभी के देखो ये नजारा, नन्हे आओ तुम भी जल में। झील के सभी दोस्त साथ मिलकर नन्हे बतख के उदासी और रोने का कारण पूछने लगे। अरे नन्हे बतख, तुम क्यों रो रहे हो? इतनी देर होकर भी मुझे माँ नहीं मिली। तालाब किनारे मिलेगी यही सबने बताया था। यहाँ पे हैं? नन्हे बतख, तुम रो मत, हम कोई तरकीब निकालते हैं। तुम में से किसी ने नन्हे बतख की माँ को देखा है? नहीं तो हमने तो नहीं देखा। नदी के उस पार एक बतख अपने बच्चों के साथ शायद खाना ढूंढ रही थी। वो इसकी माँ हो सकती है। ऐसा है तो नन्हा बतख, समय नष्ट मत करो, तुरंत निकल जाओ। ये झील तैर कर तुम उस पार पहुंच सकते हो। नहीं, मुझे डर लगता है, मैं डूब जाऊंगा। डरो मत नन्हे, हर एक जीवी को अपनी अपनी काबिलियत होती है। जैसे तुम जमीन पर चलते हो वैसे ही पानी में भी तैर सकते हो। नहीं, मैं नहीं आऊंगा। नन्हा बतख, देखो तुम्हारी माँ के पास पहुंचने के लिए तुम्हें तैरना ही होगा। हाँ। डरो नहीं नन्हे, आगे बढ़ो, तुम अपनी माँ को जरूर पाओगे। जल्दी जाओ नन्हे, नदी के उस पार तुम्हारी माँ तुम्हारी इंतजार करती होगी। तो इस तरह नन्हा बतख तैरना भी सीख गया और झील को तैर के उस पार जाने लगा। छोटी नदी तैरते तैरते नन्हा बतख आए, नन्हा बतख आए, नन्हा बतख आए। छोटी नदी तैरते तैरते नन्हा बतख आए, नन्हा बतख आए, नन्हा बतख आए। धीरे तैरता आए नन्हा, धीरे तैरता आए, नदी तैरता आए। धीरे तैरता आए नन्हा, धीरे तैरता आए, नदी तैरता आए। मस्ती में तैरता हुआ नन्हा बतख अपने सामने एक दृश्य देखकर रुक गया। पानी में सर पूरा डुबाकर मछली पकड़ता हुआ एक सारस पक्षी। सारस की लंबी चोंच और पंख देख नन्हे को लगा कि यही उसकी माँ है। माँ, हाँ? हाँ, क्या हुआ? माँ? नन्हे बतख, मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ, सारस पक्षी हूँ। सारस पक्षी? वो कैसे? बतख नहीं तो पानी में कैसे रह सकते हो? मेरी तरह चोंच, पंख और पर सब तो है। मैं पानी में तैर नहीं रहा था, मेरे लंबे पैरों पर खड़ा था। मैं तो सारस पक्षी हूँ, लंबे चोंच और लंबी पैरों वाला सारस पक्षी। झील भर उड़ता फिरता रहता हूँ। बड़े पंखों को हवा में फैला के गगन में उड़ते पक्षी है हम। सारस, कौवा, कोयल, गरुड़, तोता, गौरैया, कबूतर, पंछी भी रंग बिरंगे दृश्य दिखाते देश विदेश में घूमते हैं हम। इस नीले आकाश के नीचे कई रंगों वाले पंछी हैं हम। नीले नीले आकाश के नीचे कई रंगों वाले पंछी हैं हम। कई रंगों वाले पंछी हैं हम। क्या हुआ नन्हे बतख, तुम उदास क्यों हो? मुझे भी पंख है, लेकिन आपकी तरह उड़ नहीं पा रहा हूँ। नन्हे, उदास मत हो। हर एक जीवी की अपनी अपनी क्षमताएं होती है। कोयल गाती है, मोर नाचते हैं। दूसरों की क्षमताएं देखकर उदास न होकर अपनी क्षमताओं को समझना चाहिए। पापा सारस की बातें सुनकर नन्हे बतख को एक नई उमंग मिली। जल्दी से अपने छोटे पंख और छोटे पैरों से तैरो, अपने माँ के पास पहुँचोगे, वो उस तरफ है। बहुत धन्यवाद सारस जी, मैं चलूं? अब माँ के साथ आऊँगा। अपनी क्षमता के आत्मविश्वास से भरा नन्हा बतख अपनी माँ की ओर तेजी से तैरने लगा, लेकिन पहुँचने तक देर शाम हो चुकी थी। सूर्यास्तमय हो चुका था, चारों ओर अंधेरा भी छा गया था।
कुछ भी दिख नहीं रहा है। माँ के पास कैसे पहुँचूंगा? वहाँ चढ़ के देखता हूँ। अंधेरे में अकेला नन्हा बतख डरकर माँ को पुकारने लगा। बेचारा। बस तभी नन्हे के लिए एक साथी बनकर आसमान में चंदा मामा प्रकट हुए और साथ ही साथ अनेक तारे भी। ये सब मिलकर नन्हे बतख को खुश करने के लिए उसके संग झूमने गाने लगे। ओ नन्हे प्यारे मुन्ना प्यारे, घबराता क्यों है तू लल्ले, मत रोना माँ की याद में, चांद और तारे तेरे साथ है, चमकता खेलता चंदा मामा की, देख के मुस्कान तू भी खिल जा, तारे भी देखो झूमे खुशी में, साथ में उनके तू भी झूम जा। घूमते लाखों सितारों के संग तू आकाश गंगा की सैर कर जा, सतपुत दुनिया के अद्भुत नजारों का तू भी मना ले खूब जश्न, लेकर होठों पर मुस्कान, कर आंखें बंद सो जा तू, खोलो के पलकें जब अपनी माँ की ममता जानोगे, लेकर होठों पर मुस्कान, कर आंखें बंद सो जा तू, खोलो के पलकें जब अपनी माँ की ममता जानोगे। चंदा मामा और सितारों का गाना सुनकर नन्हा बतख आराम से सो गया। दिन ढल गया, तितलियां उड़ने लगी, लेकिन इन सब से बेखबर नन्हा बतख आराम से सो रहा था। कुछ ही समय में बतख माँ अपने बच्चों के संग खाने की तलाश में उस रास्ते आई। क्वाक क्वाक की आवाज सुनकर नन्हा बतख झट से उठ गया। झील में तैरते हुए अपनी सुंदर माँ और भाइयों को उसने देखा। खुशी ना समाये वो भी झील में कूदकर तैरने लगा। सुंदर बतख माँ अपने नन्हे को पहली बार मिलने की खुशी और आश्चर्य ना समा पाई और उसे बड़े प्यार से उठाकर अपने गले से लगा लिया। अपने खोए हुए बच्चे को वापस पाकर उस बतख माँ का मन खुशी से झूम उठा। उसके सभी बतख भाई उसके मिलने की खुशी में तैर खेलने लगे। कई सारे बाधाओं का सामना करके भी हौसला न छोड़कर आगे बढ़ने वाला नन्हा बतख जंगल, मैदान और नदी पार कर आखिरकार अपनी माँ तक पहुँच गया। बहुत अच्छी कहानी है माँ। चुटकी, कहानी सुनकर मजा आया ना? हाँ। तो फिर मेरी नन्ही अपनी आंखें बंद कर सो जाओ। ठीक है माँ। माँ? नन्ही चिड़िया ओ मेरी गुड़िया, आंखें बंद करके सो जा, नन्ही चिड़िया ओ